नमस्कार दोस्तों, आपका अपने लाइफ मेडिकल चैनल पर स्वागत है। अक्सर देखा जाता है कि मौसम के चेंज होने के कारण लोगों को सर्दी जुकाम, सिर दर्द, बंद नाक, गले में खराश व बार बार छींके आने जैसी समस्या होने लगती हैं। तो आज हम ऐसे पावरफुल गोली के बारे में बात करेंगे। बस एक गोली खाते ही आपको सर्दी जुकाम की समस्या, सिर दर्द, बंद नाक व गले में खराश की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। हम बात करेंगे उस मेडिसिन का नाम क्या है, कौन कौन से कंडीशन में आप उस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, डोज क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, सारा कुछ डिटेल्स में बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो उस पावरफुल टैबलेट का नाम है डी कोल्ड टोटल। डी कोल्ड टोटल इसका ब्रांड नेम है। इस नाम से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़ी आसानी से मिल जाएगा। इनके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें 3 तरह के कंपोजिशन होते हैं। पहला तो पैरासीटामॉल होता है जो कि 500 mg में होता है। दूसरा कैफीन होता है जो कि 32 mg में अवेलेबल होता है। और तीसरा जो होता है फेनिलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड होता है जो कि 10 mg में अवेलेबल होता है। इनके कुछ बेसिक डिटेल्स के बारे में बात करें तो पारस फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी द्वारा इस टैबलेट को बनाया जाता है। इनके प्राइस के बारे में बात करें तो 12 टैबलेट आपको मात्र 25 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़े ही आसानी से मिल जाएगा। तो अब हम बात करते हैं डी कोल्ड टोटल टैबलेट के डिटेल्स बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। कौन कौन सी कंडीशन में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके बारे में बात करें तो यदि आपको सर्दी जुकाम की समस्या रहती है तब आप इस कंडीशन में इस मेडिसिन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर देखा जाता है कि मौसम चेंज होने पर या ह्यूमिडिटी कमज़ोर होने पर उन्हें बार बार सर्दी जुकाम की समस्या रहती है। तब आप इस कंडीशन में इस मेडिसिन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ में जिन लोगों को नाक बंद की समस्या रहती है, गले में खराश की समस्या रहती है या बहती नाक की समस्या रहती है अर्थात रनी नोज़ की समस्या रहती है, तब आप इस कंडीशन में इस मेडिसिन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको सर्दी जुकाम के साथ साथ सिर दर्द की समस्या, बदन दर्द की समस्या रहती है तो इसमें पैरासीटामॉल होता है जो सिर दर्द व बदन दर्द को कम करता है। और साथ में यह एलर्जी के लक्षणों को भी कम करता है, जैसे कि जिनको बार बार छींके आने की समस्या रहती है, खुजली या जलन होता है, तब आप इस कंडीशन में डी कोल्ड टोटल टैबलेट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में जिन लोगों को सर्दी जुकाम के साथ साथ बुखार की समस्या रहती है तो ये बुखार को भी कम करता है। अब हम बात करते हैं डी कोल्ड टोटल टैबलेट के डोज के बारे में बात करें, कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसके बारे में बात करें तो खाना खाने के बाद सुबह शाम आप एक टैबलेट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं या पेशेंट की कंडीशन के अनुसार आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं डी कोल्ड टोटल टैबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो इस टैबलेट का इस्तेमाल करने से यदि आपको चक्कर आने की समस्या, डिजीनेस, मुंह सूखना, उल्टी, मितली आना या किसी तरह का एलर्जिक रिएक्शन लगे तब आप इस कंडीशन में इस मेडिसिन का आप इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, यदि आपको मौसम के चेंज होने पर आपको सर्दी जुकाम अर्थात कॉमन कोल्ड की समस्या रहती है तब आप इस कंडीशन में डी कोल्ड टोटल टैबलेट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको बहुत ही आसान भाषा में दवाइयों के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। दोस्तों, फिर भी दोस्तों, आप इस दवा का प्रयोग आप अपने डॉक्टर व फार्मासिस्ट के अनुसार ही इस दवा का प्रयोग करें, खुद से इस दवा का प्रयोग ना करें।